माध्यमिक शिक्षा परिषद इलाहाबाद की हाई स्कूल और इंटरमीडिएट का परीक्षा परिणाम आया, जिसमें इंटरमीडिएट में मिलक के अमन गुप्ता ने 89.4% अंक पाकर जिला टॉप किया है। वहीं हाई स्कूल में शाहबाद की सीमा 92.67% अंकों के साथ जिला टॉपर बनी है। जिले के मेरिट लिस्ट में छात्रों का दबदबा रहा। रविवार की यूपी बोर्ड का रिजल्ट घोषित कर दिया गया। इंटरमीडिएट की टॉप 10 लिस्ट जारी कर दी गई, जिसमें सरस्वती विद्या मंदिर इंटर कॉलेज मिलक के अमन गुप्ता ने 89.4% अंक प्राप्त कर जिला टॉप किया। वहीं हाई स्कूल में शाहबाद के मनोरमा हायर सेकेंडरी स्कूल की छात्रा सीमा सर्वाधिक 92.67% अंक प्राप्त कर जिला टॉपर बनी। मैंने रोज़ रूटीन से पढ़ाई की और रोज़ नियम से 2 घंटे पढ़ाई, 2 या 4। आपके इस माता पिता का इसमें कितना रोल रहा? माता पिता का तो पूरा रोल रहा है इसमें। जो भी क्या है, पिता तो कमाते थे और माता हमें पढ़ाती थी, मोटिवेट करती थी रास्ते रास्ते। आपके पिताजी क्या करते हैं? वेल्डिंग। आगे क्या बनने का इरादा है? इंजीनियर। तो उसके लिए कितनी और ज़्यादा मेहनत करना पड़ेगी? जितनी कर सकी, जितनी पड़ेगी उतनी करेंगे। और उसके अलावा कुछ देश के लिए करने का कुछ सोचा है? देश के लिए जब मैं बन जाऊंगा इंजीनियर तो फिर देश के लिए खुद खुद ईमानदारी से काम करूँगा, तो देश के लिए खुद खुद काम होगा। नहीं, आपकी इच्छा है एक दिन का सीएम बनाया जाए आपको, तो आप कुछ करेंगे? जैसे नायक मूवी थी, पैसे ही मैं कर दूँगा कुछ। नहीं, सपोज कीजिए आपको एक दिन का सीएम बना दिया गया है, तो आप सबसे पहले क्या काम करेंगे? सबसे पहले जितने भी किसानों पर अत्याचार हो रहा है वो ख़त्म करना है।